डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं सभी। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी एंड लर्निंग विद तारा धाकड़ में। तो आज हम कंप्लीट करेंगे बैक्टीरिया से होने वाली डिसीज। हमने टीबी कंप्लीट कर लिया था, टिटनेस कंप्लीट कर लिया था और टाइफाइड कंप्लीट कर लिया था। आज चौथी डिसीज हम कंप्लीट करेंगे जिसका नाम है पर्ट्यूसिस। ठीक है, पर्ट्यूसिस के अदर नेम्स की बात की जाए, इसके अदर्स नेम और कौन कौन से नाम से हमारे एग्जाम में पूछा जाता है। तो पर्ट्यूसिस का अदर नेम की बात की जाए, इसके पर्ट्यूसिस के अलावा इसको कौन कौन से नाम से एग्जाम में पूछा जाता है। तो पर्ट्यूसिस को वुपिंग कफ, वुपिंग कफ या फिर 100 डे कफ, 100 डे कफ, 100 डे कफ कहा जाता है, या फिर उसे कुकर खांसी भी कहा जाता है। कुकर खांसी, कुकर खांसी। ठीक है, इन सब के नाम से जाना जाता है पर्ट्यूसिस को। 100 डे कफ के नाम से जाना जाता है, वुपिंग कफ के नाम से जाना जाता है, कुकर खांसी के नाम से जाना जाता है। तो इसके अलावा अगर एग्जाम में ये भी नाम आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में ये कौन से बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है हमारे शरीर में। तो इसके बैक्टीरिया के इसके बैक्टीरिया की बात कर लेते हैं। इसके बैक्टीरिया कौन कौन से हैं बैक्टीरिया। इसका बैक्टीरिया है बोर्डटेला, बोर्डटेला, बोर्डटेला पर्ट्यूसिस। इस नाम से जाना जाता है। ज्यादातर ये वुपिंग कफ के नाम से ज्यादा आता है। ठीक है, जैसे कि इसमें अपनों ने डीपीटी का टीका पढ़ा था। इसके लिए जो टीका लगाया जाता है, इसका टीके की बात की जाए, वैक्सीन की बात की जाए, तो इसका टीका होता है डीपीटी। जो टीका टिटनेस का होता है वही टीका पर्ट्यूसिस का होता है, वही टीका डिप्थीरिया का होता है। तो हम लोगों ने टिटनेस कंप्लीट कर लिया है, इसके बाद हमने पर्ट्यूसिस भी अपन कंप्लीट कर रहे हैं। बचा है डिप्थीरिया, वो कल बाकी बाद में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो इसको टीका की बात की जाए तो इसमें डीपीटी का टीका लगाया जाता है। इसके अदर नेम की बात की जाए तो इसको अदर नेम में वुपिंग कफ कहा जाता है, 100 डे कफ कहा जाता है, कुकर खांसी कहा जाता है। इसके बैक्टीरिया ज्यादातर पूछा जाता है, तो इसका बैक्टीरिया होता है बोर्डटेला पर्ट्यूसिस। ठीक है, इसके बाद बात की जाए प्रभावित अंग, प्रभावित अंग की बात की जाए तो प्रभावित अंग होता है इसका श्वसन तंत्र, श्वसन तंत्र। ठीक है, अब वो कैसे प्रभावित होता है श्वसन तंत्र। ठीक है, तो हम खांसते हैं और छींकते हैं, जैसे कि हमारे डब्ल्यूबीसी से। ठीक है, डब्ल्यूबीसी में दो प्रकार की सेल पाई जाती है, एक तो ग्रेन्युलोसाइट, ग्रेन्युलोसाइट, और एक होती है एग्रेन्युलोसाइट। ठीक है, जो एग्रेन्युलोसाइट इसको अकणिकीय कहा जाता है, अकणिकीय, इसको कहा जाता है कणिकीय। ठीक, और इसमें दो प्रकार की सेल्स पाई जाती हैं, एक तो मोनोसाइट्स। ठीक है, एक मोनोसाइट्स पाई जाती हैं जो अकणिकीय होती हैं, और इसमें पाई जाती है लिम्फोसाइट्स। ठीक, मोनोसाइट्स और एक लिम्फोसाइट्स। जो मोनोसाइट्स होती है, और इसमें 3 प्रकार की और पाई जाती है, बेसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स, वो भी आ जाएगी इसमें। इस लिम्फोसाइट्स में जो होती है वो एक होती है टी लिम्फोसाइट्स। जो टी लिम्फोसाइट्स होती है इसका उत्सर्जन हमारे शरीर में बढ़ जाता है टी लिम्फोसाइट्स का। इसकी वजह से ये श्वसन तंत्र प्रभावित होता है। श्वसन तंत्र कैसे प्रभावित, इसका उत्सर्जन बढ़ जाता है तो हमारे शरीर में फेफड़ों में सीलिया नष्ट हो जाते हैं, और सीलिया नष्ट होने के कारण हमारे फेफड़ों में द्रव इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से हमको खांसी आती है। उसी को कहा जाता है वुपिंग कफ या कुकर खांसी। तो इसमें प्रभावित अंग की बात की जाए तो ये फैलता कैसे है, वाहक वेक्टर की बात की जाए, वाहक
की बात की जाए तो ये इसका वाहक होता है खांसने और छींकने के द्वारा। एंड छींकने के द्वारा, ठीक है। तो खांसने और छींकने के द्वारा ये बैक्टीरिया हमारे शरीर में अंदर पहुंच जाता है और जिससे कि लिम्फोसाइट्स का उत्सर्जन बढ़ जाता है और हमारे शरीर में सिलिया नष्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये पर्टूसिस होता है। और इसके टीके की बात की जाए तो डीपीटी का टीका लगाया जाता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, ये पर्टूसिस कंप्लीट हुआ। कैसी लगी क्लास? लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।